योर ब्रेन इज कॉन्स्टेंटली ईटिंग इटसेल्फ। यस, तुम्हारा दिमाग अभी खुद को खा रहा है, लेकिन डरो बिल्कुल भी मत। सुनो ध्यान से। तो देखो, बात कुछ ऐसी है, ब्रेन में एक प्रोसेस होता है जिसका नाम है फैगोसाइटोसिस। तो इसमें एक्चुअली होता क्या है ना, ब्रेन के अंदर कुछ स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं फैगोसाइट्स। और इसका काम ये होता है ना कि जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं और अनवांटेड सब्सटेंस या फिर फॉरेन सब्सटेंस या फिर डेड सेल्स, ये उन सभी को खा जाता है बहुत प्यार से। फैगोसाइटोसिस बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है हमारे ब्रेन के लिए, बल्कि ये एक क्रूशियल रोल प्ले करता है इम्यूनिटी के लिए और ग्रे मैटर को प्रिजर्व करके रखने के लिए। और आपको पता है ग्रे मैटर हमारे मूवमेंट, मेमोरी, इमोशंस को कंट्रोल करता है। तो दैट्स वाई